है सबसे छोटी गली। ये देखिए कितनी छोटी गली है, इसमें सिर्फ एक सिंगल स्कूटर जा सकता है। सबसे छोटी गली है और यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं आप लोग देखिए, आप लोग सोच भी नहीं सकते लोग ऐसी गलियों में रहते हैं। यहाँ नालियाँ खुली पड़ी हैं, दुकानें हैं, स्कूटर है, हर तरह की चीज़ यहाँ मिलती है, लेकिन गंदगी बहुत है, बहुत ज़्यादा गंदगी है यहाँ पर। एक छोटी सी गली है, बहुत ज़्यादा कंजस्टेड एरिया है और यहाँ पर आपको अपना सामान बहुत अच्छी तरह से संभाल के रखना चाहिए, क्योंकि कोई भी आपका सामान, मोबाइल, पर्स, बैग, कोई भी आपका सामान छीन के भाग सकता है। दिवाली की शॉपिंग कर सकते हैं। ये गोलगप्पे वाला है पुचका और ये है ब्रांडेड डॉग। अब इस तरह की गलियों में व्लॉगिंग करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। ये एरिया मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारे एरिया में से एक एरिया है जहाँ पर डेली शॉपिंग होती है, डेली बाहर आते हैं सब्जी लेने। दिवाली की चहल पहल हो रही है, गरम कपड़े बच्चों के। बैंगल्स भी हैं, सारी सब्जियां हैं यहाँ पर। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। संतरे, ये है वेजिटेबल।